कभी भी कीबोर्ड खरीदते टाइम ना तुमने दो शब्द तो हमेशा सुने होंगे, मेम्ब्रेन कीबोर्ड और दूसरे मैकेनिकल कीबोर्ड। और तीसरे भी होते हैं जो तुम्हारे दादा परदादा यूज करा करते थे। मेम्ब्रेन कीबोर्ड की कीज सॉफ्ट होती है और वो टैक्टाइल नहीं होते, एंड जो मैकेनिकल कीबोर्ड है उनकी स्विचेस बहुत ज्यादा ही टैक्टाइल होती है। चलो तुमको दोनों की आवाज भी सुना देता हूँ, क्योंकि मेम्ब्रेन कीबोर्ड आया हुआ है मेरे पास एंड मैकेनिकल मेरे पास था ही। दोनों के बीच में डिफरेंस पता चला ना? तो मारो सब्सक्राइब। कोई तरीका है भीख मांगने का? भीख तो हाथ जोड़ के मांगते